डियर स्टूडेंट्स, इन द लास्ट क्लास वी हैव डिस्कस अबाउट पार्ट चार्ट। दैट वाज प्रोग्राम इवेल्युएशन रिव्यू टेक्निक। और हमने देखा कि पार्ट चार्ट से हाउ वी कैन फाइंड आउट प्रोजेक्ट कंप्लीशन टाइम फॉर इनडिटर्मिनिस्टिक टाइम एक्टिविटीज। हमने सेम एग्जाम्पल लिया था जो सीपीएम में लिया था, वही पार्ट में लिया था, एंड सेम एग्जाम्पल वी विल कंटिन्यू इन द क्रिटिकल चेन ऑल्सो। सो टूडे वी विल डिस्कस अबाउट मोंटे कार्लो सिमुलेशन एंड क्रिटिकल चेन। So Monte Carlo simulation is an alternative to PERT. PERT कहाँ पे यूज करेंगे? जहां पे complex project, large project and जो time होगा activity का वो single नहीं होगा, that will be pessimistic, optimistic, likely time. So there is indeterministic time. अब आप देखो कि मोंटे कार्लो सिमुलेशन बहुत यूज होते हैं। मोंटे कार्लो हियर वी आर गोइंग टू जस्ट नो अबाउट इंट्रोडक्टरी पार्ट। मोंटे कार्लो सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम में ही स्टार्ट हुआ, and this is was for especially dropping the atomic bomb on the Hiroshima and Nagasaki. और उसके पहले किसी को भी न्यूक्लियर बम को ड्रॉप करने का कोई आइडिया और नहीं था, तो उन्होंने पहले सिमुलेट किया। देखो सिमुलेशन, मोंटे कार्लो सिमुलेशन इज यूज टूडे इन मेनी एरियाज। Even suppose if we go, there is a nursing home, there is a doctor. So what will be the waiting time for a patient? We can find out Monte Carlo simulation using. What will be the waiting time of a customer in a shop? So Monte Carlo simulations, it is a class of general analysis technique. So this is valuable to solve any problem that is complex, non-linear, and involves more than just a couple of uncertain parameters. So here uncertainty is more, number of uncertain parameter is more, there we can use Monte Carlo simulations. Monte Carlo simulation, if you will see in that case, that is, this is iterative process. We repeat the steps a number of the times and then we conclude to the solutions. So Monte Carlo simulation involves a repeated random sampling to compute the result. It gives more realistic result as compared to the manual approaches, because here sometimes iteration can be 1000 times even. So how we will perform Monte Carlo analysis? So first of all, we have to assess the range for the variable being considered. Here we are not talking a single value, we are talking about range. Then second, determine the probability distribution of each variable. So we talk about probability distribution functions, or then we will find for each variable select a random value. So there is a random generator, and all these Monte Carlo simulation we do with the help of computers. Run a deterministic analysis or one pass through the model, and this type of pass will be many, and so we repeat the step 2 and 3 we repeat the step 3 and 4
many times to obtain the probability distribution of the model result. So that was about Monte Carlo. We are not going in detail of Monte Carlo in this course. But after PERT, we have, and even in the CPM, we have seen that we got critical path method. Here we will talk about critical chain project management. We will take the same example जो हमने CPM में लिया था. If you remember, we have a A to H activity. Same example we have taken in the PERT also. Same example we will take here also, so that we can know how the things are going on. अब आप देखो कि critical chain project management especially be used for the projects which are unique, dependent on precedence. Dependent on precedence. Activities not well known. And especially highly variable. Critical chain project management we use especially where we have resources which we share. अब resources की बात करें, जैसे मान लो suppose करो कि you have a different activity, same person may be working on activity A and same person may be working on activity B. अब ये suppose करो कि A पे जो काम कर रहा है, जब तक A finish नहीं होगा B पे आएगा नहीं. यदि A डिले हो गया तो B ऑटोमेटिकली डिले हो जाएगा. सो इन दैट केस वी हैव टू सी हाउ वी कैन यूज बफर टाइम एंड ऑल. स्पेशली क्रिटिकल चेन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इज गुड वेयर सम एक्टिविटी वी कैन स्टार्ट कंकरेंट पैरेलली. सो दिस क्रिटिकल चेन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इज वैल्यूड बाय अ स्कोप, शेड्यूल एंड कॉस्ट. अभी कोई प्रोजेक्ट आप कर रहे हो, क्या क्या अनडिजायरेबल इफेक्ट हो सकते हैं? सबसे तो बड़ा बात है कि आप लेट डिलीवर करोगे, यूजुअली लेट. समटाइम्स प्रोजेक्ट के ड्यूरेशन में ही बहुत सारे चेंजेस करने हो तो डिफिकल्टी होती है ना. कस्टमर ने कहा कि नहीं नहीं अभी ये नहीं, ऐसा चेंज चाहिए, और ऑलवेज होता है बहुत सारे केसेस में. इसीलिए आजकल हम जो है प्रोजेक्ट की प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन और एग्रीमेंट कर लेते हैं क्लाइंट से कि एक बार एग्रीड हो जाओ, है ना, उसके बाद आप जो है डोंट मेक मच चेंजेस. अदरवाइज व्हाट हैपेंस इफ यू विल मेक अ चेंजेस ड्यूरिंग प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशंस, सो इट विल क्रिएट बोथ कंप्रोमाइज, समटाइम मे बी विद द क्वालिटी ऑल्सो एंड समटाइम मे बी विद टाइम ऑल्सो. सो often over budget, lots of rework, these are the undesirable effect. Many priority battles, resources not available when needed. One people are working on one project and he is not freed and we are waiting for our project. Geoparadise scope for the cost or schedule. So कॉस्ट कभी इंक्रीज हो सकता है, शेड्यूल भी इंक्रीज हो सकते हैं. सो ऑल दीज आर अनडिजायरेबल इफेक्ट ऑफ द प्रोजेक्ट. सो हाउ वी कैन टेक ए टाइम ऑफ डिलीवरी विच कैन बी डिटर्मिनिस्टिक. सो हियर वी कैलकुलेट है ना टाइम विथ बफर टाइम. सो हियर आप देखोगे कि हम यहाँ पे प्रोजेक्ट बफर की बात करेंगे, फीडर बफर की बात करेंगे, इवन समटाइम वी टॉक अबाउट रिसोर्स बफर ऑल्सो. सो क्रिटिकल चेन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट आपको बैलेंस बनानी है किसमें, टाइमिंग एंड शेड्यूल में, बजट कॉस्ट एंड क्वालिटी एंड स्कोप. प्रोजेक्ट आर बैलेंसिंग एक्ट. ऐसा नहीं कि टाइम पे देने के कारण आप क्वालिटी को गड़बड़ कर लो, या टाइम पे देने के कारण जो है बजट को आपने बढ़ा लिया. सो ऑल थ्री, क्वालिटी, टाइमिंग एंड शेड्यूल एंड बजट कॉस्ट शुड बी द बैलेंस्ड वन.
लेकिन ऐसा होता नहीं है, है ना, और इसी को हमें मिनिमाइज करना होता है. सो नाउ यू कैन सी हियर, ड्यू टू प्रेसिडेंस ऑफ द स्ट्रक्चर, स्टैटिकल वेरिएशन एंड ह्यूमन बिहेवियर, देयर आर चांसेस दैट समटाइम बजट में बी ओवर बजट, टाइम कैन बी इंक्रीज एंड क्वालिटी में बी लेस. सो वी कैन, है ना, सो वी रिक्वायर ए बैलेंस्ड, है ना, सो हियर इट इज नॉट ए बैलेंस्ड. सो क्रिटिकल चेन प्लानिंग प्रोसेस में आप देखोगे कि अभी ट्रेडिशनल प्लान से आप ले रहे हो, सपोज करो यू आर मेकिंग ए गैंट चार्ट और सीपीएम, तो आपने 144 आवर्स लगाया, लेकिन इसमें सेफ्टी था, आप सेफ्टी का एक्सक्लूड कर दो तो जल्दी हो जाएगा, दैट इज कमिंग 72 आवर्स. जनरली वी टेक 50% टाइम, है ना, इफ वी एक्सक्लूड द सेफ्टी. एंड यदि आप जो है सेफ्टी रखते हैं तो क्रिटिकल चेन, यदि इफ वी टेक द क्रिटिकल चेन मार्क, है ना, रिसोर्स लेवल, सो समटाइम टाइम विल बी 84 आवर्स. सो हियर यू कैन सी दैट फ्रॉम ट्रेडिशनल प्लान वी हैव ए बेटर ऑप्शंस, बट फॉर सेफ्टी, इफ देयर इज नो सेफ्टी द टाइम विल लेसर वन. तो वी विल सी हियर हाउ वी कैन मेक विथ सेम एग्जाम्पल जो हमने सीपीएम में किया था, पर्ट में किया था, सेम एग्जाम्पल विल टेक हियर. अब आप देखो ये सेम एग्जाम्पल वही वाली है ना, पहले तो ये है ट्रेडिशनल प्लानिंग अप्रोच, सो दिस इज, दिस वी कैन से दैट गैंट चार्ट. तो आपके पास वहां पे इफ यू रिमेम्बर यू हैव ए, है ना, यहाँ पे एस से जा रहा था ए, है ना, देन आई थिंक आई रिमेम्बर देर वॉज ए बी एंड देर वॉज एफ, एंड फ्रॉम ए we have C and from B we have D and from C and D both we are getting H just I'm making a network model. This is a Gantt chart. Then from F we have G and then there was E. E was from B. So there is E and then from E we are going to G. And G and H, from there we are getting end. So, finish. If you remember this, we have taken there. So, here you can see that what is the critical path. If you remember, same will be here also. F and G. This where F to G were critical path in case of CPM. Now here, अब यहां पे क्या होता है कि आपने यहां पे लिया है कि हार्डवेयर सिलेक्शन कैन बी 6 weeks, है ना, ए 6 एंड सी 3 एंड ऑल. सो हियर इन दिस केस वी हैव टू कंसिडर मोर टाइम. देखो सपोज करो कि आप ऑफिस, इफ यू गो द ऑफिस बाई कार डेली, समटाइम यू कैन गेट द ट्रैफिक, समटाइम यू कैनॉट गेट द ट्रैफिक, सो देर आर डिफरेंट सेफ्टी पैरामीटर एंड ऑल. एवरेज टाइम मान लो कि आपका 45 मिनट है, सो दैट टाइम इज लाइकली टाइम. मे बी कि समटाइम ऑफिस आप 30 मिनट में ही पहुंच जाओ, that is the optimistic time, and sometime it may be 1 hour or more, that is a pessimistic time. अब आपको पता है कि 45 मिनट में आप जो है ऑफिस पहुंच सकते हैं. So if you start 8:15, you can reach 9 o'clock to your office. लेकिन 9 o'clock में एक मीटिंग है और ये इंपॉर्टेंट है,
उस केस में कैन यू टेक रिस्क? नो, बिकॉज दिस इज द 45 मिनट इज द लाइकली टाइम, इट कैन इंक्रीज और डिक्रीज. सो वी टेक सम बफर टाइम, घर से 15 मिनट पहले चलते हैं, दैट इज कॉल्ड द बफर टाइम. सो हियर इन दिस केस क्रिटिकल चेन मेथड वी टॉक अबाउट बफर टाइम सो दैट आवर प्रोजेक्ट शुड बी डिलीवर्ड अप टू दैट टाइम. मीटिंग है 9 बजे पहुंचना है, जरूरी है, सो वी विल टेक द बफर टाइम. So this was a traditional planning approach. Gantt chart we have made, and here we have shown duration in the weeks. अब देखो critical chain approach में क्या करते हैं कि critical chain approach में है ना कि हम जो भी task है ना उसका estimate like 6 weeks अभी था आपका hardware installation का. तो we estimator add a safety zone. जैसे अभी हमें 45 मिनट में हम पहुंचते हैं, ठीक है, एंड आई हैव टू रीच देयर फॉर ए मीटिंग, देन वी कैन टेक 15 मिनट एज अ बफर टाइम, ओके, फ्रॉम होम, सो दैट वी मस्ट रीच ऑन टाइम. सो एस्टिमेटर्स ऐड अ सेफ्टी जोन टू एस्टिमेट टू टेक अकाउंट ऑफ द पॉसिबल डिफिकल्टीज. तो कुछ टाइम हम उसमें बढ़ा देंगे. तो डेवलपर वर्क टू एस्टिमेट प्लस सेफ्टी जोन, है ना, सो टाइम इज लॉस्ट. नो एडवांटेज इज टेकन ऑफ द अपॉर्चुनिटीज वेयर टास्क कैन फिनिश ईयरली एंड प्रोवाइड ए बफर फॉर ए लेटर एक्टिविटीज. जनरली क्या होता है कि एक्चुअली प्रॉब्लम कहां होती है कि जब आप प्रोजेक्ट एक्शन करा रहे हैं तो पीपल आर इन द दे आर नॉट विलिंग टू सम टाइम वर्क, है ना, दे नो कि ओके अभी हमारे पास 5 दिन है तो 5 दिन के 5 दिन में ही हम फिनिश करेंगे. 4 दिन में भी फिनिश हो सकता है. दैट पर्स दैट रिसोर्सेज कैन बी फ्री एंड कैन बी पुट समवेयर वेल्स. सो वी हैव असुरेंस सिंड्रोम, करेक्शंस लॉ, पीपल थिंक्स ओके दैट विल बी डन, ठीक है, या एक ने कर दिया दूसरे को करना है तो दूसरे को लेग पुल करने के लिए ठीक है, अभी आप उसको जो है प्रोजेक्ट कंप्लीशन दोगे ही नहीं, क्योंकि आप सोचोगे कि ठीक है 2 दिन के बाद देना है, तो नाउ यू आर रिलैक्स्ड. इफ यू कैन गिव बिफोर दैट पर्सन विल बी इन द बेटर पोजीशंस एंड कैन फिनिश द प्रोजेक्ट बिफोर. जैसे सपोज करो आप कोई रेस करते हो, है ना, 1600 मीटर की, तो 400 मीटर चार रिले रेस में जाते हैं. अभी 400 मीटर वाला जो है ये सोच के चल रहा है कि ठीक है मैं तो अपना काम तो कर रहा हूं, लेकिन जो है जो टाइम दिया हुआ है उतने टाइम में मैं पहुंचूंगा. यदि बहुत और फास्टर चले तो उसके आगे वाला जो है फास्टर चलेगा, सो द प्रोजेक्ट विल कंप्लीटेड ऑन टाइम बिफोर टाइम. सो बट सम टाइम पीपल डोंट डू दैट, दैट्स व्हाई वी रिक्वायर बफर फॉर लेटर एक्टिविटीज. अब आप देखो क्रिटिकल अप्रोच में क्या करते हैं कि वन आंसर टू दिस क्वेश्चन इज आस्क द एस्टिमेटर फॉर टू एस्टिमेट. एक तो मोस्ट लाइकली ड्यूरेशन, है ना, मोस्ट लाइकली ड्यूरेशन मीन 50% चांस ऑफ मीटिंग दिस, और दूसरा होता है कंफर्ट जोन 95% चांस. तो ये मोस्ट लाइकली है, ये कंफर्ट जोन है. सो वी टेक द कंफर्ट जोन. हाउ वी विल गेट द कंफर्ट जोन? मोस्ट लाइकली में सम टाइम वी कैन ऐड. सो शेड्यूल ऑल एक्टिविटी यूजिंग मोस्ट लाइकली वैल्यूज एंड स्टार्ट ऑल एक्टिविटी ऑन लेटेस्ट स्टार्ट डेट. यहां देखो जो नेटवर्क में होगा ऑल एक्टिविटी using most likely values. और यहाँ पे जो start करेंगे activities को yearly से start नहीं करके latest start date से करेंगे. तो पीछे चलेंगे. अब आप इसको देखो बढ़िया से ध्यान से, ठीक है, ये आपका activities है same which we have taken for CPM and PERT also. ये most likely time है. most likely time कैसे निकालोगे? मतलब कि 50% assumptions. और आप ये काम इजीली, एक दूसरा होता है प्लस कंफर्ट जोन, माने 8 वीक्स, 5 वीक्स, 3 वीक्स. अब यहां पे पता है कि ऐसा काम है इसमें ज्यादा कोई है नहीं. सपोज करो आपको कोई डॉक्यूमेंटेशन करनी है, कुछ इस टाइप के काम करनी है, तो वहां पता है कि दिस इज द नॉट रिस्की, सो द मोस्ट लाइकली और कंफर्ट जोन इज द सेम. तो यहां पे कंफर्ट जोन टाइम निकाल रहे हैं, दिस इज 2 1 1 1 5 1, and with the help of this comp, and this is a 0.5. So this we have to find out.
तो हम पहले क्या करेंगे, सारे एक्टिविटी का मोस्ट लाइकली टाइम क्या होगा, यानी है ना, देन वी विल फाइंड आउट है ना कंफर्ट जोन टाइम, ठीक है। अब इसके बाद जो है वी विल फाइंड आउट क्रिटिकल चेन मेथड यूज करेंगे। सो आइडेंटिफाई द क्रिटिकल चेन, सो सेम क्रिटिकल पाथ बट रिसोर्स कंस्टेंट्स ऑल्सो टेकन इन टू अकाउंट। हियर क्रिटिकल क्रिटिकल पाथ मेथड और क्रिटिकल चेन मैनेजमेंट मेथड, डिफरेंस यही है कि सीपीएम में हम रिसोर्स कंस्टेंट नहीं लेते, जबकि यहां पे क्रिटिकल चेन में रिसोर्स कंस्टेंट भी लेते हैं, यानी कि रिसोर्स बफर की भी बात करते हैं। एंड पुट द प्रोजेक्ट बफर एट द एंड ऑफ द क्रिटिकल चेन विथ ड्यूरेशन ऑफ 50% ऑफ द सम ऑफ द कंफर्ट जोन ऑफ द एक्टिविटी ऑन द क्रिटिकल चेन। अब आप देखो कि एफ और जी आपका एक्टिविटी है क्रिटिकल चेन पे, तो एफ और जी का इफ यू सी फ्रॉम द चार्ट, इट इज द कंफर्ट जोन ऑफ एफ इज आई थिंक 5 and 1, सो 5 + 1 दिस विल बी 6, सो 6/2 50% ऑफ दिस 3 weeks विल बी प्रोजेक्ट बफर टाइम। Then we will have to see subsidiary chains of the activities and feed critical chains add feeding buffers. So there are two type of buffer here we are talking. Actually we have the three buffers: project buffer, ठीक है, feeder buffer. ये buffer आपको ये फायदा है कि उसमें आपको टाइम स्पेंड ज्यादा मिल जाएगा टू परफॉर्म द एक्टिविटी, एंड देन रिसोर्स बफर आल्सो। तो ड्यूरेशन ऑफ फीडिंग बफर इज 50% ऑफ सम ऑफ कंफर्ट जोन ऑफ एक्टिविटीज इन द फीडिंग चेन। उस चेन में जितने भी एक्टिविटी होंगे उसके जो भी कंफर्ट जोन थे उसके टाइम का 50% लेंगे, ठीक है। वेयर देयर आर इन द पैरेलल चेन्स, ठीक है, मान लो सपोज करो यहाँ पे है ये एक चेन यहाँ से आ रहा है, एंड देन वी आर टेकिंग दिस एक्टिविटीज, और इसको यहाँ से भी आ रहा था, एंड सो इफ वी आर कंसीडरिंग दिस एक्टिविटीज सो वी विल टेक द कंफर्ट जोन ऑफ दिस चेन एंड दिस चेन, एंड विच वन विल बी लॉन्गेस्ट दैट विल बी टेकन इनटू। तो इसको ले जो है देखें, ये आप देखो इसको ध्यान से, ये आपका जो है यहाँ पे देखो कि ये प्रोजेक्ट बफर है, तो प्रोजेक्ट बफर जो है आपका क्रिटिकल चेन एफ और जी से आया है, और एफ के लिए जो है यहाँ पे 5 था कंफर्ट जोन की टाइम हम बात कर रहे हैं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट, सो दिस वाज एंड फॉर दिस द कंफर्ट जोन वाज 1, सो 5 + 1 week, सो दिस विल बी 5 + 1/2, सो 6/2, सो इट इज 3, सो 3 weeks आप एक्स्ट्रा लेंगे एज ए प्रोजेक्ट बफर। दिस इज अ प्रोजेक्ट बफर हियर। अब आप देखो कि आपका जो ये क्रिटिकल चेन पे जी है, ये जी के पहले वाला जो है आपका जो जी से कनेक्टेड है ये एक्टिविटी चेन, ये ई है और एच है, तो ये ई और एच के पहले ई और एच के बाद वी विल पुट फीडिंग बफर। दिस इज द एक्टिविटी ऑन क्रिटिकल चेन, सो विद द क्रिटिकल चेन पे ये दो एक्टिविटी आ रही है जी के पास, ई और इफ यू रिमेंबर एच, एंड फ्रॉम बोथ वी आर गेटिंग जी। तो अब हमें निकालना है यहाँ पे फीडर फीडिंग बफर और यहाँ फीडिंग बफर, तो हम इसमें फीडिंग बफर में जो है एच की यदि फीडिंग बफर हमें निकालनी होगी तो हमें एच किस किस लिंक से आ रहा है, एच इज कमिंग फ्रॉम द लिंक ए सी एच, एंड ए सी एच सी के लिए 0 था ए सी एच, तो ए सी एच में जो है 2 ये था 0 और ये था एच के लिए आई थिंक इट इज हाउ मच 0.5, सो 0.5 हियर, सो दैट विल बी 1.25x यहां से आएगा, एंड देन वी विल सी फॉर दिस ऑल्सो बी डी एच,
A C H, and then we have B D B D H for this one. B D H. So for B D H, we will take B is how much? B is 1. D comfort zone is 1 or H is 0.5. So again this is a 2.5 by 2, so 1.25 big will be the here project buffer. Similarly we can calculate for this one. So this is the way we calculate the project buffer. So it will increase your time completion of a project, and then you have a feeding buffer. Feeding buffer we can put those activity which are coming to the activity on the chain, critical chain activity, meeting to the activity of critical chain. Similarly, even sometimes we can put some resource buffer. So resource buffer generally we put on the non-critical chain activities. And so here we can sometimes put resource buffer, so that this activities can be done before. So कहीं से हमारी मान लो resource की जरूरत नहीं है, वहां से उठा के यहाँ पे हम put कर सकते हैं. तो we have resource buffer, project buffer, but up to you, according to the syllabus you have to know only project buffer and feeder buffer. But there are other type of the buffer also sometime whenever we are doing the real project. That is called the management buffer. Sometime management also takes some decision and then project delivery goes. So we can put that also in the project completion time. So management buffer can be also one thing. So this is about your critical chain path method. And critical chain path method is CPM में तो हम डिटर्मिनिस्टिक बात करते हैं. क्रिटिकल चेन पाथ मेथड में यहाँ पे इनडिटर्मिनिस्टिक टाइम है, देयर इज अ वेरिएंस, एंड हियर वी टॉक अबाउट बफर टाइम, है ना. सो एंड बफर टाइम वी ऐड इन द मोस्ट लाइकली टाइम. सो वी टेक द कंफर्ट जोन टाइम एंड ऑल वी हैव सीन. सो वी कैन नाउ मेक, है ना, project completion time by using project time plus project buffer time. So this is all about critical chain ana project management. So now you can do the more practice by taking same example. You do with the help of CPM, then do with the part, and then you find out with critical chain. Thank you.